दोस्तों आज है हमारे फार्म में बर्ड का डे 10। आज नए फार्मर्स को एक बीमारी के बारे में बताता हूँ जिसका नाम है CRD, क्रोनिक रेस्पिरेटरी डिसीज। इसमें मुर्गे छींकने लग जाते हैं, तो इसकी पहचान आपको आनी चाहिए जिससे कि आप जल्द से जल्द इसका इलाज कर सके और मुर्गे मरने से रोक सके। सबसे पहले इसकी पहचान करने का मैं आपको तरीका बताता हूँ। रात के टाइम अपने फार्म पर जाइए और बिल्कुल शांत एनवायरनमेंट में महसूस करिए बर्ड में छिक छिक की आवाज़ या फिर घर घर की आवाज़ तो नहीं आ रही। अगर इस तरह की आवाज़ आ रही है तो ये CRD के लक्षण है। आपको अगले दिन वेटरनरी डॉक्टर को बुलाना है अपने फार्म पर और वो आपको कंफर्म कर देंगे कि आपके फार्म में ये बीमारी है या नहीं। पुराने फार्मर ये चीज़ दिन में भी महसूस कर सकते हैं, लेकिन नए फार्मर्स दिन में मुर्गों की आवाज़ को नहीं पहचान पाते। तो आपको ये सबसे पहले पहचान आनी चाहिए, तभी आप इसका जल्द से जल्द ट्रीटमेंट कर सकते हो।